खांसी का अचूक उपाय। केले के 2 सूखे पत्ते लें, उनको साफ पानी में अच्छी तरह से धो लें। उसके बाद धूप में सुखा लें। सूखने के बाद उसको साफ बर्तन में जला लें। जले पत्तों को छान लें। जले पत्ते की राख में आप 250 ग्राम शहद मिला लें। अब अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद साफ शीशी में इसको भर लें। इस दवा को 1 साल के बड़े बच्चे से लेकर बड़ी उम्र का कोई भी व्यक्ति ले सकता है। हर बार साफ चम्मच का इस्तेमाल करें। दवा एक साथ ना खाएं, चाट कर ही दवा का सेवन करें। दिन में 3 से 4 बार इसका प्रयोग कर सकते हैं। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर इसको शेयर करें, लाइक करें और इस प्रकार की वीडियो भविष्य में भी आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।